आइए ये अपने इंडिया का सबसे मशहूर साइकिल और बढ़िया साइकिल रेसर के लिए। आप कहीं सट्टा लगाए हैं या कहीं आपको किसी रेस में जीतना है तो आप ये स्काईवे कंपनी का जो साइकिल है इसका नाम केजे है। इसका नाम केजे है और पतली टायरें में है। देखिए 21 गियर की है, ये 21 गियर की ये गियर है इनकी, ये गियर है, ये गियर है, 21 गियर के हैं ये। टायर इनके देख लीजिए कितना पतला है, पंचर होने का भी वो चांस नहीं है। लेकिन इसमें ट्यूब है, ये ट्यूबलेस नहीं है, इसमें ट्यूब है। और इसका स्पीड मैं क्या बताऊँ, बाइक से भी